हेलो फ्रेंड्स, ये हमदर्द कंपनी का सदुरी हर्बल कफ सिरप है जो पुराने से पुराने खांसी में ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। यह ब्रोंकाइटिस, खांसी, नाजला और ज़ुकाम, गले में सूजन में बहुत ही बेहतरीन काम करता है। और आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें दिया भी है कि सदुरी वर्षों से जांचा व परखा हुआ शीघ्र प्रभावशाली विभिन्न जड़ी बूटियों से निर्मित खांसी का शरबत है। यह नाजला, जुकाम, दीर्घकालिक गले की सूजन व दमा में लाभदायक है। और ये इसकी MRP की बात करें तो ये 65 रुपये में आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। इसमें बहुत से कंपोजिशन मिले होते हैं, जैसे कि अदरक मिला होता है और लौंग मिला होता है, रुब्बे, तुलसी मिली होती है, नौसादर मिला होता है, ऐसे बहुत से